टूल्स में स्वागत है दोस्तों आपका। आज हम रिपेयरिंग करेंगे MP3। तो ये देखिए MP3 हमारे पास में रिपेयरिंग के लिए आया हुआ है। MP3 वूफर है ये। तो हमें इससे चार्जिंग जैक लगाना है इसमें। तो ये देखिए बिल्कुल है ही नहीं चार्जिंग जैक इसमें। तो पहले इसे खोलते हैं। ये देखिए चार्जिंग जैक जहाँ पे लगा हुआ आता है वहाँ पे इसके पॉइंट भी नहीं है। तो हम इसे ये वाला जैक नहीं लगाएंगे, जो लगा हुआ आता है ये नहीं लगाएंगे। और दूसरा जैक लगाएंगे इस पर, जो टूटे भी नहीं और मजबूत भी रहे और लगे भी जल्दी आसानी से, वो लगाएंगे हम इसमें। तो चलिए पहले से हम होल निकालेंगे। होल निकाल लिया हमने दोस्तों इसमें। ये चार्जिंग जैक है, 5 रुपये में मिलता है बाज़ार में। घर पे भी आप इसे लगा सकते हैं। मीटर ले लीजिए और इसे हमें चेक करना है कि इसमें प्लस कौन सा और माइनस कौन सा है। तो पहले मीटर को बजर की रेंज पे सेट कर लीजिए, बिप पे, और ग्राउंड में कहीं भी लगा के देखिए। अगर बिप बज रहा है तो समझ लीजिए ग्राउंड है, और नहीं बज रहा है वहाँ पे प्लस है। तो ग्राउंड में कहीं भी टच कर लीजिए इसे। देखिए दोस्तों ये प्लस वाला है और ये माइनस वाला है। प्लस का प्लस में हमें जॉइंट करना है और माइनस का माइनस में करना है। वायर हमारे जॉइंट हो चुके हैं, सोल्डिंग कर दी है हमने। ग्लू लगा के इसको थोड़ा टाइट कर देते हैं ताकि ये हिले नहीं, इसलिए हमें इस पर ग्लू ज़रूर लगा देना दोस्तों, ताकि ये अंदर बाहर भी ना आए और लेफ्ट राइट में भी ना घूमे, इसलिए ग्लू लगा दीजिए इसे। अब इसे हमें वापस फिट करना है। वो वापस स्क्रू पे से फिट कर देने हैं स्क्रूज के सारे। अब चार्जिंग चेक करेंगे हम, चार्ज होता है कि नहीं होता है चार्जर से। ये लीजिए दोस्तों, लाल लाइट जल रही है, मतलब चार्जिंग हो रहा है। और जो पहले से होल है इसमें हम इसे ग्लू से बंद कर देते हैं। थैंक यू दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद आपका।